बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब अपने घरों में खैरियत से होंगे। मैं आपको जैस्मीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद कहती हूँ। हुस्न इंसान की कमजोरी होता है, इसलिए हर कोई खूबसूरत दिखाई देना चाहता है। लोग हुस्न हासिल करने के लिए बहुत से जतन करते हैं, बहुत से स्पेशल ट्रीटमेंट करते हैं। चेहरे की खूबसूरती में एक अहम मसला है ब्लैक हेड्स का। ब्लैक हेड्स चेहरे की खूबसूरती को बिगाड़ने में अहम किरदार अदा करते हैं। ब्लैक हेड्स अक्सर नाक की ऊपरी जिल्द या पेशानी पर पाए जाते हैं और इससे चेहरा बहुत ही गंदा दिखाई देता है। ब्लैक हेड्स से निजात हासिल करना ज्यादा मुश्किल नहीं। आज मैं आपको बेहतरीन मसाज और स्टीमिंग का तरीका बताऊंगी, जिससे आपके ब्लैक हेड्स जल्दी निकल जाएंगे। इससे पहले कि मैं आपको आज की वीडियो के बारे में डिटेल से बताऊं, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के आइकन को दबाएं, ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ब्लैक हेड से निजात हासिल करने के लिए आपको सबसे पहले किसी अच्छे मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करना है। किसी अच्छे मॉइस्चराइजर के साथ अपने चेहरे का 10 मिनट तक मसाज करें। खास तौर पर जहां ब्लैक हेड्स होते हैं वहां ज्यादा मसाज करें ताकि वो जिल्द नरम हो जाए। इसके बाद स्टीम लें। फिर पानी में तौलिया भिगोकर नरम हाथों के साथ चेहरे को रगड़ रगड़ कर साफ करें। जहां ब्लैक हेड्स मौजूद हों उन्हें हल्का सा दबाकर निकाल लें। इसके बाद फौरन ठंडे पानी से चेहरा धो लें। इसके बाद किसी टोनर का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास टोनर नहीं है तो आप बर्फ से भी टकोर कर सकती हैं, ताकि आपके जो खुले मसाज हैं वो भर जाएं और वहां दोबारा ब्लैक हेड्स ना बन सकें। दूसरे तरीके में आप पानी को गर्म करके इसमें तौलिया भिगो लें और इसे चेहरे पर फैला लें और लेट जाएं। जब तौलिया ठंडा हो जाए तो इसे दोबारा पानी में भिगोकर चेहरे पर फैला लें। इस तरह से भी ब्लैक हेड्स नरमी से निकल जाएंगे। याद रखें, आपने तौलिए को अपने चेहरे पर नहीं रगड़ना। तौलिए को हल्के हल्के हाथों से रगड़ना है ताकि आपके ब्लैक हेड्स निकल जाएं। सो व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ ये स्टीम और मसाज का तरीका आपको अच्छा लगा होगा, तो इसे लाइक जरूर कर दें। इसे दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।